हेलो एवरीवन, मैं हूं सुकन्या और स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे चैनल बेबी पालन पोषण में। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बात की थी कि अगर न्यू बॉर्न बेबी से लेकर 6 मंथ तक के बेबीज को अगर कोलन कफ हो जाए तो उसके लिए हम क्या होम रेमेडीज यूज कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं होम रेमेडीज शेयर करूंगी 6 मंथ से लेकर 1 ईयर के बेबीज के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आफ्टर 6 मंथ्स हम बच्चे को सॉलिड फूड इंट्रोड्यूस करते हैं, तो हम बच्चे को दाल का पानी या फिर राइस वाटर, सूप, ये सारी चीजों से शुरू करते हैं। तो इसमें जो सूप है ना, वो सर्दी खांसी को ट्रीट करने के लिए बहुत ही ज्यादा कारगर है। तो अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है तो अपने बच्चे को सूप जरूर दें। सूप जो है बच्चे को हाइड्रेट रखता है, बच्चे की इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और साथ ही जो नाक में बच्चे को म्यूकस बन रही होती है उसके फॉर्मेशन को रोकता है, उसे लूज करता है। तो सर्दी खांसी के दौरान अपने बच्चे को जो है सूप जरूर दें। आप बच्चे को दाल का सूप दे सकते हैं, चिकन सूप दे सकते हैं, मिक्स वेज सूप दे सकते हैं, टोमेटो का सूप दे सकते हैं। दूसरी होम रेमेडी है वो है गर्म पानी। तो बच्चे को आप जो है सर्दी खांसी के दौरान गर्म पानी जरूर पिलाएं। थोड़ा थोड़ा करके बच्चे को जो है गर्म पानी पिलाएं। गर्म पानी पिलाने से क्या होता है कि बच्चे के जो चेस्ट कंजेशन की प्रॉब्लम होती है या फिर बच्चे को ड्राई कफ की प्रॉब्लम होती है तो उसमें बहुत आराम मिलता है। साथ ही गर्म पानी देने से जो चेस्ट में कंजेशन की प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है। बलगम बन रही होती है उसे वो मेल्ट करता है और वो बच्चे की पॉटी के थ्रू या वॉमिटिंग के थ्रू जो है निकल जाती है, जिससे बच्चे को काफी रिलीफ मिलती है। मेरी जो नेक्स्ट होम रेमेडी है वो है तुलसी टी। आप बच्चे को जो है तुलसी की चाय भी दे सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए सिंपली आपको 1 गिलास पानी लेना है, उसमें कुछ तुलसी के पत्ते डालने हैं और कुछ अदरक के टुकड़े डालने हैं और उसको आपको अच्छे से बॉईल करना है तब तक जब तक ये 1 कप ना हो जाए। उसके बाद उसे छान लें और उसे ठंडा कर लें और 2 से 3 चम्मच करके आप इसे बच्चे को पिलाएं। आप इसे बच्चे को ज्यादा भी दे सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। और इसमें मिठास लाने के लिए आप गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। तो ये सर्दी खांसी की प्रॉब्लम को ठीक करने में काफी मदद कर रहा है। साथ ही अगर आपके बच्चे को बुखार आ रहा है सर्दी खांसी के साथ तो इसे भी ये ठीक करने में काफी हेल्पफुल है। तो अपने बच्चे को जो है सर्दी खांसी के टाइम आप तुलसी चाय भी दे सकते हैं। जो मेरी नेक्स्ट होम रेमेडी है वो है वार्म बाथ। अगर मौसम बहुत ज्यादा ठंडा नहीं है, नॉर्मल मौसम है, तो आप बच्चे को हल्का गुनगुना पानी से नहलाएं। इससे सर्दी खांसी के टाइम बच्चे को काफी आराम मिलता है। साथ ही कई बार क्या होता है कि सर्दी खांसी के टाइम बच्चे की नाक बंद हो जाती है, जिसके कारण बच्चे बहुत अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, ठीक से सो नहीं पाते हैं। तो अगर आप बच्चे को वार्म बाथ देंगे तो इससे अगर बच्चे का नाक बंद है तो वो भी खुल जाएगा और बच्चे के शरीर को काफी आराम मिलेगा। तो मेरी जो नेक्स्ट होम रेमेडी है वो है सलाइन वाटर या सैंक्शन पंप। कई बार सर्दी खांसी के टाइम जो है बच्चे के नाक में इतने ज्यादा म्यूकस बन रहे होते हैं जिससे बेबी काफी अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो रही होती है। तो इसके लिए आप सलाइन वाटर या सैंक्शन पंप का यूज कर सकते हैं। इसको यूज करने से जो बच्चे के नेजल पैसेज होते हैं वो क्लियर हो जाते हैं और बच्चे को सांस लेने में काफी आसानी होती है। तो मेरी जो नेक्स्ट होम रेमेडी है वो है गुड़, जीरा और काली मिर्च का काढ़ा। लेकिन ये आप 9 महीने के ऊपर के बच्चों को दें, क्योंकि गुड़ और काली मिर्च जो होता है वो गर्म होता है। तो इसीलिए रिकमेंडेड है कि आप जो है 9 महीने के ऊपर के बच्चों को दें। तो इसको बनाने के लिए आप 1 गिलास पानी में गुड़, जीरा और काली मिर्च को डालें, उसे अच्छे से उबालें और तब तक उबालें जब तक ये 1 कप ना हो जाए। उसके बाद इसे ठंडा करके छान लें और बच्चे को जो है आप इसे 1 से 2 चम्मच पिलाएं। इससे ज्यादा नहीं पिलाएं, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है कि ये थोड़ा गर्म होता है तो हो सकता है कि बच्चे को प्रॉब्लम हो, इसलिए 1 से 2 चम्मच ही बच्चे को पिलाएं। लेकिन ये बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है। आप बहुत जल्दी देखेंगे कि अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी है तो ये बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो मेरी जो नेक्स्ट रेमेडी है वो है हनी। जैसा हम सभी जानते हैं कि हनी भी जो है वो कोलन कफ की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए काफी इफेक्टिव रेमेडी है। लेकिन हनी जो है वो 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए रिकमेंडेड है। तो अगर आपका बेबी 1 साल से बड़ा है और बच्चे को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है तब आप उसके डाइट में हनी को जरूर ऐड करें। इसे आप तुलसी के रस के साथ दे सकते हैं या फिर आप हनी के साथ लेमन दे सकते हैं। सिंपली अगर तुलसी के साथ हनी देना है तो तुलसी के पत्तों को क्रश कर लें, उसका रस निकालें, उसमें हनी ऐड करें और बच्चे को 1 से 2 बार पिलाएं। इससे भी सर्दी खांसी की प्रॉब्लम बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। इसके अलावा आप बच्चे को 1 गिलास पानी में कुछ नींबू के रस को निचोड़ें, उसके साथ जो है थोड़ा हनी मिलाएं, उसे अच्छे से मिक्स करें और इसे भी 2 से 3 बार बच्चे को पिलाएं। अगर बच्चे को सर्दी खांसी के साथ फीवर की भी प्रॉब्लम है तो भी ये बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी।
और कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है। नेक्स्ट रेमेडी है वो है टर्मेरिक मिल्क, हल्दी वाला दूध। तो हल्दी वाला दूध भी जो है 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए रिकमेंडेड है। हल्दी चूंकि हम बच्चे को 6 महीने के बाद दे सकते हैं, लेकिन जो ब्रेस्ट मिल्क होता है या फिर जो फॉर्मूला मिल्क होता है वो बच्चे को हम 1 साल से पहले तक सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क और फॉर्मूला मिल्क दे रहे होते हैं। तो फॉर्मूला मिल्क में या फिर ब्रेस्ट मिल्क जो है वो प्योरेस्ट फॉर्म में बच्चे को दिया जाए वो सबसे अच्छा है। इसमें हम कुछ मिक्स नहीं कर सकते हैं, तो इसीलिए आप 1 साल के बाद ही बच्चों को टर्मेरिक वाला दूध दें। टर्मेरिक वाला दूध जो है वो बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि जो टर्मेरिक होता है उसमें एंटीबैक्टीरियल एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होते हैं जो बच्चे की इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, साथ ही कई तरीके के इन्फेक्शन से भी लड़ने में मदद करता है। तो अगर आपका बेबी 1 साल से बड़ा है, बच्चे को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है, तो बच्चे को टर्मेरिक मिल्क जरूर दें। आप बच्चे की डाइट में सीट्रस फ्रूट को जरूर ऐड करें। सीट्रस फ्रूट भी आप बच्चे को 1 साल के बाद ही दें। जो भी सीट्रस फ्रूट्स होते हैं उसमें विटामिन सी होता है और यह सर्दी खांसी फैलाने वाले जर्म्स को रोकता है। तो अपने बच्चे के डाइट में इन सारी चीजों को जरूर शामिल करें। तो ये सारे कुछ होम रेमेडीज थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए, जो कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम को ट्रीट करने में आपको काफी हेल्प करेगी। लेकिन इसके अलावा हमें काफी ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम ना हो। तो इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है साफ सफाई रखना, हाइजीन मेंटेन करना। बच्चे को खाना खिलाने से पहले, खाना खिलाने के बाद हाथ धोने की आदत जरूर डालें। वॉशरूम यूज करने के बाद या फिर बाहर से खेलने के बाद जब बच्चे आए तो उसे हाथ धुलाएं जरूर, क्योंकि ये सारी चीजें बहुत ज्यादा जरूरी होती हैं। क्योंकि 90% जो भी इन्फेक्शंस होते हैं वो इन्हीं चीजों से फैलते हैं। तो हाइजीन मेंटेन करें ताकि बच्चे जो है कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम से सफर ना करें। साथ ही जो माँ या फिर जो भी मदर्स अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं वो अपनी डाइट में जिंगर, गार्लिक, टर्मेरिक ये सारी चीजें जरूर ऐड करें, ताकि इसका कुछ पार्ट जो है वो बच्चे को मिले, बच्चे की इम्यूनिटी बूस्ट हो। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।